चलिए दोस्तों, सीधे कैमियाइसन रेट्रोपंक गेमिंग कीबोर्ड के अनबॉक्सिंग और रिव्यू में कूदते हैं। ये वाला कीबोर्ड सिर्फ गेमिंग के लिए ही नहीं, बल्कि घर, ऑफिस या बिजनेस के लिए भी परफेक्ट है। सबसे पहले बात करते हैं इसके डिजाइन की। ये कीबोर्ड एक स्लीक ब्लैक रेट्रो पंक लुक में आता है, गोल्ड टाइपराइटर जैसे की कैप्स के साथ। ये सिर्फ यूनिक नहीं है, बल्कि सबका ध्यान अपनी तरफ खींच लेता है। इसके 104 कीज में ब्लू स्विच हैं, मतलब आपको वो मजेदार क्लिकी क्लैकी आवाज और टेक्टाइल फीडबैक मिलेगा। गेमिंग के गहन सेशंस और टाइपिंग मैराथन के लिए बिल्कुल सही। अब बात करते हैं RGB लाइट्स की। ये कीबोर्ड मल्टीपल RGB लाइट मोड्स के साथ आता है। लाइट मोड बदलने के लिए बस FN+ आइंस दबाएं। ब्राइटनेस एडजस्ट करनी है, FN+ अप या डाउन दबाएं, और स्पीड एडजस्टमेंट के लिए FN+ लेफ्ट या राइट दबाएं। बहुत आसान है ना? कंपैटिबिलिटी तो कोई मुद्दा ही नहीं है। ये कीबोर्ड USB पोर्ट यूज करता है, यानी प्लग एंड प्ले। फिर चाहे आप विंडोज 2000, 7, 8, 10, XP, विस्टा, लिनक्स या मैक पर हों, ये कीबोर्ड सबको सपोर्ट करता है। कोई ड्राइवर की जरूरत नहीं, बस प्लग इन करें और आप तैयार हैं। गेमर्स के लिए मजबूती बहुत मायने रखती है। की कैप्स 2 कलर इंजेक्शन मोल्डिंग प्रोसेस से बने हुए हैं, जो उन्हें काफी टिकाऊ बनाता है। साथ ही 26 एंटी घोस्टिंग कीज के साथ आप गेमिंग के अहम पलों में एक भी कीस्ट्रोक मिस नहीं करेंगे। एडजस्टेबल रियर फीट एर्गोनॉमिक डिजाइन को और बेहतर बनाते हैं, जिससे आपको काम और खेल दोनों के लिए सही एंगल मिलता है। अब बात करते हैं इसके फील की। 31 किलो के वजन के साथ ये सॉलिड और मजबूत है। आप बता सकते हैं कि ये कीबोर्ड लंबे समय तक चलने के लिए बनाया गया है। एम्बीडेक्स्ट्रस हैंड ओरिएंटेशन का मतलब है कि ये आरामदायक है, चाहे आप लेफ्टी हों या राइटी। तो ये कीबोर्ड किसके लिए है? बेसिकली किसी को भी जो एक अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड पसंद करता है। फिर चाहे आप एक हार्डकोर गेमर हों, प्रोफेशनल टाइपिस्ट हों, या कोई ऐसा व्यक्ति जो एक अच्छे से बने कीबोर्ड की कद्र करता हो। कैमियाइसन रेट्रोपंक गेमिंग कीबोर्ड एक शानदार विकल्प है। संक्षेप में, यह कीबोर्ड स्टाइल, परफॉर्मेंस और ड्यूरेबिलिटी को जोड़ता है। इसमें मॉडर्न गेमिंग फीचर्स के साथ क्लासिक रेट्रो वाइब है, और 4600 से अधिक रिव्यू से 5 में से 4.3 स्टार रेटिंग के साथ यह स्पष्ट है कि यह कीबोर्ड यूजर्स के बीच एक हिट है। आज के अनबॉक्सिंग और रिव्यू के लिए बस इतना ही। अगर आपके कोई सवाल या विचार हैं, तो उन्हें नीचे कमेंट्स में लिखें, और उस लाइक बटन को दबाना और ज्यादा अनबॉक्सिंग और टेक रिव्यू के लिए सब्सक्राइब करना न भूलें। अगली वीडियो में मिलते हैं।